السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما آمين حمد و ثنا کبریائی بڑائی تعریف و توصیف اکیلے وحدہ لا شریک کے لیے اللہ کی رحمت و برکت نازل و انبیاء کرام پر خصوصاً آخری نبی پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر صحابہ کرام پر اور قیامت تک آنے والے مومنین پر بزرگو دوستو اسلامی بھائیو عزیز بچو میرے لیے سعادت کی بات ہے آپ کے درمیان قرآن و سنت کی روشنی میں پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق ایک غلط فہمی اور اس کا ازالہ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. آج کا جو درس ہے اس کا عنوان ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شادیاں، اعتراضات اور اس کا ازالہ. اس وقت ہندوستان کے اندر جو ماحول ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو لے کر کے یا جو ماحول بنایا گیا اس سے ہر مسلمان بے چین ہے، فکر مند ہے کہ حالات اتنے بگڑ گئے یا بگاڑا گیا کہ انہوں نے نعوذ باللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نہیں چھوڑا. ایسے موقع پر ہم مسلمانوں کی کیا ذمہ داری بنتی ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اللہ رب العالمین نے قرآن حکیم کے اندر اور خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ میں وہ تمام چیزیں موجود ہیں، بس ضرورت ہے کہ ہم انہیں حاصل کریں، اس پر عمل کریں. لوگوں نے کوشش کی کہ نبی کو بدنام کریں، نبی کی شخصیت کو داغدار کریں، آپ کی شبیہ ایسی بنائی جائے کہ لگے کہ یہ کوئی دین سے تعلق رکھنے والی شخصیت نہیں تھی، ان کے اندر تقویٰ و طہارت نہیں تھا، ان کا اخلاق بہت خراب تھا. اس طرح کی کوشش کی گئی، اور یہ آج سے ایسی کوشش نہیں ہے، اس سے پہلے بھی لوگوں نے کوشش کی، لیکن اللہ کا وعدہ ہے اور وہ چیزیں ہم کو دکھتی ہیں کہ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا ذکر ہم نے بلند کر دیا ہے.
आपका जिक्र खैर होता रहेगा, आपकी इज्जत बढ़ती रहेगी, आप रुस्वा नहीं होंगे। क़ुरान की आयत करीमा हमें बतलाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कितनी भी गुस्ताखी कर ली जाए लेकिन आपकी शान में कमी आने वाली नहीं है। इसीलिए हम देखते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकरीम, आपकी इज्जत, आपका एहतराम सिर्फ मुसलमान नहीं गैर मुस्लिमीन भी करते हैं। आप देखें कि मुसलमान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में नातें लिखता है, नात पढ़ता है। इसके अलावा एक बड़ी तादाद गैर मुस्लिमों की, गैर मुस्लिम शोरा की है जो नबी की शान में नात लिखते हैं, अशआर पेश करते हैं। वरफ़ना लका ज़िक्रक, अल्लाह ने आपकी शान को बुलंद किया है। तो वो सिर्फ ये नहीं कि मुसलमानों के दरमियान आपकी शान बुलंद होगी बल्कि दुनिया में भी और आखिरत में भी, और दुनिया में जितने भी लोग हैं किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले हों उनके दरमियान भी नबी की शान बुलंद होगी। वो चंद लोग होंगे जो उनके अंदर कजी है, बिगाड़ है, फसाद है, नफ़रत है, अदावत है, हसद है, इसकी बुनियाद पर या उनका कोई अपना दुनियावी मकसद है, सियासी मकसद है, इसकी वजह से इस तरह की चीज़ें आती। बहुत मामूली लोग हैं, वरना अक्सर लोग मुस्लिम हो कि गैर मुस्लिम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतराम करते हैं। और क्यों ना हो, अल्लाह ने कहा है वरफ़ना लका ज़िक्रक कि हमने आपकी शान को बुलंद किया है, तो बुलंद है। दुनिया हज़ार कोशिश कर लें आपकी बेइज्जती करने की, आपके शान में गुस्ताखी करने की, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कमी आने वाली नहीं है। इतना बुलंद कर दिया है रब्बुल आलमीन ने कि रोज़ाना मोमिनों को हुक्म हुआ कि पांच वक्त आपको नमाज पढ़नी, पांच वक्त नमाज के लिए आपको अज़ान देनी। अज़ान में जहां अल्लाहु अकबर आएगा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह आएगा, वहीं पर अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अज़ान में दो दो मरतबा इसको कहा जाएगा, पांच वक्त अज़ान देनी है। और अल्लाह का शुक्र एहसान है कि रोज़ ज़मीन पर कोई ऐसी जगह बाकी नहीं है जहां अल्लाह का जिक्र ना हो, अज़ान ना हो और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र ना हो। जो मुस्लिम इलाके हैं, मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, वहाँ तो है ही है। उसके अलावा जो गैर मुस्लिम ममालिक हैं उनके यहाँ भी हज़ार बंदिशें लगाएं, हज़ार कोशिशें करें लेकिन नबी की शान को कम नहीं कर सकते। क्यों? वरफ़ना लका ज़िक्रक, अल्लाह ने फरमा दिया। एक गैर मुस्लिम ने किताब लिखी 100, ऐसे लोगों को उसने जमा किया जिनके असरात समाज पर, माशर पर, अपनी कौम पर रहा, जो समाज को सुधारने में अहम किरदार जिन्होंने अदा किया। वो गैर मुस्लिम है, ईसाई है मुसन्निफ, और उसमें सबसे पहला नाम आता है कि कौन सबसे आला शख्सियत उसकी निगाह में, ईसाई होते हुए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो तज़किरा सबसे पहले नंबर पर करता है। कमाल ये नहीं है कि अपनी किताब में नबी का नाम जिक्र करता है, कमाल ये है वो मजबूर होकर के नबी का नाम सबसे पहले मकाम पर देता है कि दुनिया में सबसे बेहतरीन अखलाक और किरदार का अगर कोई मालिक है जिसके असरात समाज और माशरे पे रहे हैं तो वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। लिहाजा मुसलमानों, हमें इस ताल्लुक से बेफिक्र रहना चाहिए कि नबी की शान में गुस्ताखी कोई भी करे नबी की शान में कमी आने वाली नहीं है। दूसरी बात जो इस हवाले से तमहीदी गुफ्तगु मेरी चल रही है, उन लोगों के लिए भी वईद है, उनके लिए भी एक तरह से चैलेंज है जो लोग इस तरीके का काम करते हैं, नबी की शान में गुस्ताखी करते हैं, अपनी ज़बान को गंदी करते हैं, अपने दिल को गंदा करते हैं, अपने मिजाज को गंदा करते हैं, वो ये ना सोचें कि हम बच के निकल जाएंगे। बहुत सारे जराइम हैं दुनिया में, बहुत सारे गुनाह हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको दरगुजर कर देता है और ये आया गया हो गया फिर बाद में देख लिया जाएगा, आखिरत में उसकी सज़ा दे दी जाएगी। लेकिन नबी की शान में गुस्ताखी एक ऐसा जुर्म है जिसके बारे में अल्लाह ने फरमा दिया
इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ीन। नबी घबराइए नहीं, घबराइए नहीं, जो लोग आपका मजाक उड़ा रहे हैं उनसे इंतकाम लेने के लिए हम खुद काफ़ी हैं। रब्बुल आलमीन खुद काफ़ी हैं। किस चीज़ के लिए? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से इंतकाम लेने के लिए। और हमें पता है और दुनिया भी जानती है जिससे इंतकाम रब्बुल आलमीन ले लो बच नहीं सकता है। फस्दअ बिमा तुमर मुशरिकीन, अल्लाह फरमाता है नबी इनके बातों को छोड़ दीजिए, मुशरिकीन से एराज कीजिए। ये लोग तो बकते रहते हैं, कभी पागल कहा, कभी साहिर कहा, कभी मजनू कहा, कभी कुछ कहा, इल्जाम लगाते रहते हैं। तो उनको छोड़िए, अपना काम कीजिए, दावत तबलीग करते रहिए। इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ीन, हम इनसे इंतकाम लेने के लिए काफ़ी हैं। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वो भी जिक्र किया वो कौन लोग हैं जो नबी का मजाक उड़ाते हैं। अल्लाह फरमाता है अल्लज़ीन यजअलूना मअल्लाहि इलाहन आखर, ये वो लोग हैं जो अल्लाह के साथ किसी और को माबूद बनाते हैं, अल्लाह के अलावा किसी को माबूद बनाए बैठे हैं। फसौफ यअलमून, जान लेंगे, अंजाम इनको भी मालूम हो जाएगा। अल्लाह के अलावा वो कौन हैं जो अल्लाह के अलावा दूसरों को माबूद बना रहे हैं और नबी की शान में गुस्ताखी कर रहे हैं? उनके लिए भी, उस दौर के लिए भी था, आइंदा भी रहेगा। जो भी नबी की शान में गुस्ताखी करेगा, अल्लाह का वादा है इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ीन, हम उनसे इंतकाम ले लेंगे। लिहाजा उनको भी सोचना चाहिए, उन तक ये पैगाम पहुंचना चाहिए कि अल्लाह ने ऐसा कहा है, बच नहीं सकते। कोई कहीं से भी तुम्हारा ताल्लुक हो, किसी भी जमात और पार्टी से तुम्हारा ताल्लुक हो, कितना भी तुम पहुंचे हुए हो, कितने भी असर रसूख हैं तुम्हारे, किसे किसे तुम्हारे ताल्लुकात हैं, किसके तुम तर्जमान बने हो, कुछ भी हो, फसौफ यअलमून, जान लोगे, अंजाम पता चल जाएगा। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दिखा दिया है जिसने भी नबी की शान में गुस्ताखी की है उसको निशान इबरत बना दिया है। लोग देखें, इबरत हासिल करें कि इसका जुर्म ये था, इसका अंजाम ये हुआ है। लिहाजा हमें बचना चाहिए। अल्लाह ताला ने नबी की शान में गुस्ताखी करने वालों के लिए इस तरह का मामला किया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में सबसे पहले जिसने गुस्ताखी की है वो कौन था? आपके घर का था। वो कौन था जी? अबू लहब, जज़ाकुल्लाह। सबसे पहले जिसने नबी की शान में गुस्ताखी की वो अबू लहब था। क्या कभी आपने पढ़ा उसका अंजाम क्या हुआ, उसकी मौत कैसे आई, उसको कैसे दफनाया गया या फेंका गया? शायद हमें इसका इल्म ना हो। वो कुरैश के सरदारों में से था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोहे सफा पर पढ़ करके, चढ़ करके जब आवाज़ दिया, सबाहा आओ लोगों, और उस वक्त जब आपने तौहीद की दावत दी, उसने कहा था तब्बलका या मोहम्मद, तब्बलका, तुम्हारी बर्बादी हुई मोहम्मद। ये पहली गुस्ताखी थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी हुई थी, जो आपके चचा अबू लहब ने किया था। उसका अंजाम ये हुआ कि उसकी मौत एक बीमारी में हुई थी, ताउन की बीमारी। और हालत ये है कि घर वालों ने मारे डर के उसको हाथ नहीं लगाया, उसकी लाश पड़ी रही। कई दिन हो गए, जब बदबू आने लगी तो लोगों ने सोचा इसको क्या करें। एक गड्ढा बाहर खोदा गया और बांस वगैरह ले करके इसे ढकेल ढकेल कर ले जाके गड्ढे में डाल दिया गया। बहुत बनते थे, इनका बड़ा मकाम था, लेकिन जुर्म एक था नबी की शान में गुस्ताखी की। अल्लाह ने दिखा दिया इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ीन। नबी को कुछ नहीं करना पड़ा है, नबी को कुछ नहीं करना पड़ा है, उनकी जानिब से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंतकाम ले लिया है। वो उस दौर की मैंने मिसाल दी, बाद के अदवार में बहुत सारी मिसालें मौजूद हैं। नबी की शान में गुस्ताखी करने वाले निशान इबरत बना गए, लिहाजा उनके लिए भी तंबीह। और इसके बाद एक आखिरी चीज़ है जिसमें मुझे कहना है कि मुसलमानों, हम जज्बात में आ करके कि कोई हमारे नबी के बारे में बुरा भला कह रहा है तो हम रद्द अमल में, रिएक्शन में दूसरे मजहब के जो बड़े लोग माने जाते हैं, उनकी मुकद्दस शख्सियात उनकी निगाह में, हम उनको बुरा भला नाते हैं। ये ना सोचें कि उन्होंने हमारे नबी को कहा है इसलिए हम उनके जो हैं उनको कह दें। ये इस्लाम की तालीम नहीं है। इस्लाम ये सिखलाता है कि भाई उनकी निगाह में बड़े हैं, वो उनके माबूद बनाए गए हैं, उनको पूछते हैं, उनसे उनको अकीदत है, उनका एहतराम करते हैं। अगर हम उनको बुरा भला कहेंगे तो पलट करके ला इल्मी में, उनको मालूम नहीं अल्लाह कौन है, उनको मालूम नहीं कि नबी का मकाम और मर्तबा क्या है, वो इंतकामन जब हम उनके बड़ों को कहेंगे तो पलट करके वो हमारे
बड़ों को, अल्लाह को और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, अम्मा आयशा को, महातुल मोमिनीन को, सहाबाए किराम को, या आज की मुअज्जज जो शख्सियात है उन पर वो कीचड़ उछालेंगे। अल्लाह फरमाता है वला तसुब्बुल लदीन यदउन मिन दूनिल्लाह फयसुब्बुल्लाह अदवन बगैर इल्म। ऐ लोगो, तुम उनके माबूदों को बुरा भला मत कहो, वरना क्या होगा, फयसुब्बुल्लाह, वो अल्लाह को बुरा भला कहें क्यों, अदवन बगैर इल्म, दुश्मनी में, वो जानकारी नहीं है कि अल्लाह की, अल्लाह कौन है, अल्लाह की दात क्या है, उसका मकाम मर्तबा क्या है। तो बस औकात ऐसा भी होता है कि रद्द अमल में इस तरह की बातें आती हैं, और इस बस ये वगैरह की जो बातें हैं, बहुत सारे लोगों ने डिबेटते हुए एकदम लाइव उन्होंने कैसा कैसा मजाक आया, शिवलिंग है, क्या है, कैसे, हमारे यहाँ उसकी कोई हैसियत नहीं है, लेकिन किसी के यहाँ तो है, उसका आप मजाक उड़ाएंगे तो शायद रद्द अमल आता है। तो ये गलतियां भी हमसे होती, ना पहले हम ऐसी गलती करें ना आइंदा करें, वो उनका जो मामला अल्लाह उनसे निपट लेगा, के बारे में कुछ नहीं कहना है, हमको क्या करना है, सिर्फ अपनी दावत पेश करना है, अपना अकीदा पेश करना है, तौहीद पेश करना है, नबी की सीरत को पेश करना है, नबी के अखलाक किरदार को पेश करना है, यही हमारा काम है। जिसको जचेगा वो अपना लेगा, और जिसको नहीं जचेगा वो अपना रास्ता देखे, अल्लाह रब्बुल आलमीन वो जाने, उसका मामला अल्लाह के हवाले है। लिहाजा मुसलमानों, ये तीन बातें मैंने आपके सामने रखी हैं, वो बतौर तमहीद के लिए गर्चे वो तवील हो गई। पहली बात ये है कि नबी की शान में कितना भी लोग गुस्ताखी कर लें, नबी की शान में कमी आने वाली नहीं, व रफअना लका ज़िक्रक। दूसरा, ऐसे लोगों से अल्लाह निपट लेता है, इन्ना कफ़ैनाकल मुस्तहज़ईन, अल्लाह इंतकाम ले लेता है। और तीसरी बात यह है कि हम किसी के दूसरे मजहब के मानने वालों के माबूद हैं, उनकी बड़ी शख्सियात हैं, उनके बारे में बुरा भला मत बोलें, हमारी तरफ से कोई रद्द अमल नहीं आना चाहिए, वरना वो मामला गलत हो जाएगा। अब आइए आज देखते हैं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निकाह के ताल्लुक से कई एतराजात हैं। नबी की शख्सियत लोगों ने, जिसने भी पढ़ा है, इंसाफ के साथ पढ़ा, वो इस नतीजे पे पहुंचता है कि इनसे बड़ा बाअखलाक कोई नहीं है। अल्लाह ताला ने फरमाया वइन्नक लअला खुलुकिन अज़ीम। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अखलाक के अजीम मर्तबे पर फायज, उससे बढ़कर किसी और का अखलाक नहीं हो सकता। जिसने भी नबी को इस हैसियत से पढ़ा है कि वो इंसाफ के साथ पढ़ रहा है, तो इसी नतीजे पे पहुंचा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहतर किसी और का कैरेक्टर नहीं है, किसी और का अखलाक नहीं। बात चीज़ें ऐसी आती हैं जिसको ना समझ पाने की वजह से लोग गलतफहमी का शिकार हो जाते हैं। उन्हीं में से एक चीज़ है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादियाँ। अव्वलन 11 शादियाँ हों, दूसरी बात अम्मा आयशा अल्लाह ताला अन्हा से कम उम्र में शादी हुई। इन दोनों चीज़ों को लेकर के गैर मुस्लिमीन भी एतराज़ करते हैं, और बसा औकात हमारा नौजवान, हम मुसलमान, इल्म ना होने की बुनियाद पर यहाँ आके रुक जाते हैं, और मामले में हम नबी के दफा करते हैं, हमारे नबी ऐसे, हमारे नबी ऐसे, हमारे नबी ऐसे, और जहाँ सामने वाले ने ये कह दिया बहुत बाअखलाक हैं, 11-11 शादियाँ किए हैं, या याशी नहीं तो और क्या, नऊज़ बिल्ला, या वो ये कह देता है कि बहुत बाअखलाक हैं, इतना आला किरदार के मालिक थे, इतनी कम उम्र बच्ची से उन्होंने निकाह किया था, यहीं आकर के रुक जाते हैं। गैर का मामला ये है, तो गैर हैं। मुझे इस बात पर शिकायत है, शिकवा है कि अपने लोगों में से वो लोग जो नबी को नहीं पढ़ते हैं, नबी के बारे में नहीं जानते हैं, वो भी ऐसे मौके पर खामोश हो जाते हैं, उनसे जवाब नहीं बन पड़ता, वो ये भी सोचने लगते हैं कि यार बात तो सही है, क्या ये बात सही है। आइए इसी को हम देखना चाहते हैं और सीरत की रोशनी में समझना चाहते हैं। पहली बात, तीन चीज़ें हमारे सामने होंगी। अव्वलन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नऊज़ बिल्लाह क्या अय्याश थे। नंबर दो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अम्मा आयशा अल्लाह ताला अन्हा से जो निकाह किया, क्या वो दुरुस्त था इतनी कम उम्र में। और तीसरी चीज़, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 11 शादियाँ क्यों की हैं, इतनी ज़्यादा शादियाँ करने की ज़रूरत क्या थी, क्या ये भी अय्याशी से ताल्लुक़ रखती है। तो पहली बात ये है, क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अय्याश थे, नऊज़ बिल्लाह,
हरगिज़ नहीं, कभी नहीं, हो ही नहीं सकता। जो अखलाक के आला मर्तबे पर फायज हो, जिसके अखलाक की शहादत अल्लाह रब्बुल आलमीन दे, वो अय्याश नहीं हो सकता है, वो अय्याश नहीं हो सकता है। और ज़रा देखें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो पहला निकाह होता है वो कितनी उम्र में होता है? 25 साल की उम्र में। किन से होता है जी? हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, उनकी उम्र कितनी थी? 40 साल उम्र थी। उनकी हैसियत की थी, बाकरा थी या सैयबा, यानी बेवा थी या बगैर निकाह के तलाकशुदा? कितना उनका इससे पहले कितने उनका निकाह हो चुका था? दो। एक अय्याश शख्स अपने से 15 साल बड़ी औरत से, वो भी दो निकाह उसका हो चुका है, उससे वो निकाह करेगा? हम तो आपसे ही पूछते हैं, कितनी भी नेक खातून हो, अय्याश की बात छोड़ दीजिए, अपने से 15 साल ऊपर, वो भी बेवा, और किसी भी पूछ लीजिए, किसी भी कम्युनिटी में जाके पूछ लीजिए, अय्याश शख्स अपने से बड़ी उम्र की औरत से निकाह करे, वो भी बेवा से। और कमाल तो ये है कि अपनी जवानी के 25 साल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अम्मा खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के साथ गुजारा है। 25 साल में शादी किया, 25 साल तक उनके साथ रहे, कोई और निकाह नहीं किया। अगर याश थे नऊज़ बिल्लाह, तो बहुत सारी औरतें थीं, और नबी बनाए जाने के बाद एक कमी नहीं थी, बहुत सारी मिल जाती। खुद कुफारे मक्का ने कहा था, शादी करोगे क्या, तुम्हारी शादी और करा देते हैं। खूबसूरत अरब की जो सबसे ज्यादा खूबसूरत है, मालदार, उससे हम निकाह करा दें। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 25 साल में शादी की, अपने से 15 साल ज़्यादा उम्र की औरत से शादी की, दो मरतबा बेवा हो चुकी या मुतल्लका हो गए उनसे शादी की, और फिर जवानी के 25 साल जो उमूमन लोग अय्याशी के कह सकते हैं, वो उन्हीं के साथ गुजारती। उनके इंतकाल के बाद हजरत सौदा से शादी होती, यानी एक ही भी उस वक्त भी, और मुहर्रमा ही में आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से निकाह हो जाता, लेकिन रुसती मदीना में जाकर होती है। यानी आप ये कह सकते हैं कि 54 साल तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बीवी पर इक्तफा करते थे। अम्मा खदीजा जो बेवा थी, 15 साल बड़ी थी, उनके साथ 25 साल बसर किया, दूसरी बेवा हज़रत सौदा आई हैं, उनके साथ आपने बसर किया, और निकाह तो हुआ अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के साथ, लेकिन रुखसती कहाँ हुई? मदीना में। 54 साल तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक निकाह, वो भी जो भी आपके ज़ौजियत में थी वो बेवा थी, आपसे उम्र बड़ी थी, उनके साथ हमने बसर किया। क्या एक अय्याश शख्स ऐसा कर सकता है? ये मिसाल है, इसी को पेश कर दिया जाए काफी है। अय्याशी करने वाला, जो बाद में जो चीज़ें आई जिसको देख के लोग कहते हैं 11-11 शादियां, अगर अय्याशी करना था तो जवानी की उम्र में करते, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और ऐसा नहीं था कि कुछ कमी थी। नबी बनाए जाने से पहले भी मक्का के अंदर आपको सादिक, अमीन, तमाम लोग मोहब्बत करते थे, और रिश्ता भेजते तो बआसानी रिश्ता तय हो जाता, और ऐसा भी नहीं था कि एक जायद शादी का रवाज नहीं, तो सब था, और किफारत भी कर लेते, सब कुछ था, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया। क्या हिकमत थी, क्यों नहीं किया, वो अलग बात है, लेकिन इतना तो तय है कि आप अय्याश नहीं थे, वरना एक पर इक्तफा ना करते, वो भी जवानी के अहम मरहले में 25 साल, और उसके बाद 3 साल और मिला करके 28 साल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बीवी पर इक्तफा कर, वो भी बेवा। तो इनसे अय्याश साबित हो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अय्याश नहीं थे। हमको इस चीज को जवाब देने के लिए, लोगों को समझाने के लिए इसको याद रखना चाहिए कि कोई अय्याश शख्स ऐसी जिंदगी बसर नहीं करता है। दूसरी बात, अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से आपका निकाह,
जो इतनी कम उम्र में हुआ और रुख्सती कम उम्र में हुई उसकी क्या हिकमत थी, क्या ये भी अय्याशी की वजह से हुआ है या क्या है, इसके लिए सबसे पहले हम ये देखेंगे कि अम्मा आयशा अल्लाह ताला अन्हा से आपका निकाह किस तरीके से अंजाम पाया, क्या तरतीब थी, कहाँ से शुरुआत हुई और फिर कैसे निकाह अमल में आया। सबसे पहले अम्मा आयशा अल्लाह ताला ने खुद बयान फरमाती और सही रवायत है कि ये निकाह जो हुआ है अल्लाह के हुक्म से हुआ है। हुआ यूं, अम्मा खदीजा अल्लाह ताला अन्हा 25 साल तक आपके साथ रहीं, हर मौके पे आपके साथ खड़ी रहीं, दुख सुख जैसा भी मौका आया, जिस तरीके से भी मौका आया, हर जगह एक वफा शार बीवी की हैसियत से आपके साथ मौजूद थी। उनके इंतकाल के बाद उसी साल अबू तालिब का भी इंतकाल होता चचा, और उसी साल अम्मा खदीजा अल्लाह ताला अन्हा का इंतकाल होता है। उस साल को आमुल हुस्न करार दे दिया जाता है, गम का साल। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत तन्हाई महसूस कर रहे थे और गम में थे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसे मौके पर अपने नबी की दिलजोई की। अम्मा आयशा फरमाती हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी को ख्वाब में दिखलाया मुझे कि मैं आइंदा आपकी बीवी होने वाली हूँ। फरमाती हैं إن جبريل جاء بصورتها في خرفة في خرفة حرير خضراء کہ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام ریشم کے ایک سبز کپڑے کے ٹکڑے میں میری تصویر لے کر کے آئے۔ فقال هذه زوجتك في الدنيا والاخره اور آ کے کہا یہ آپ کی بیوی ہیں دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی۔ ایک مومن کے لیے اتنا ہی کافی ہے، अल्लाह का हुक्म आ गया तो हमको अब कुछ नहीं सोचना है, वो किससे है, क्या है, क्यों हुआ, हमें नहीं सोचना है। नबी अल्लाह का हुक्म आ गया वो हमारे लिए काफ़ी हो गया, और अल्लाह के नबी अल्लाह के हुक्म पर चलते थे, इस बुनियाद पर हो गया मामला ख़त्म। और अल्लाह के किसी भी मामले में, अल्लाह के किसी भी फैसले पर हमें सवाल करने का इख्तियार नहीं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अव्वलन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में दिखलाया आयशा अल्लाह ताला अन्हा की तस्वीर कि ये आपकी बीवी होने वाली। दूसरी चीज़, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास उस्मान इब्ने मदऊन अल्लाह ताला अन्हा की बीवी हज़रत खौला बिनते हकीम, खौला बिनते हकीम मुअम्मर थी, वो आईं और आने के बाद कहा कि अल्लाह के नबी क्या आप निकाह करना चाहते हैं, इंतकाल बीवी का हो चुका था, तो क्या आप निकाह करना चाहते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा किससे, उन्होंने कहा कि सैयबा भी हैं बाकरा भी। सैयबा यानी जिनका निकाह पहले हो चुका है, चाहे तलाक हुआ हो चाहे बेवा रही हूँ, और बाकरा वो जिनका अभी निकाह ही नहीं हुआ। तो अल्लाह के नबी ने पूछा वो कौन है, तो कहा बेवा जो बाकरा है वो तुम्हारे दोस्त की बेटी यानी हज़रत आयशा अल्लाह ताला अन्हा, और दूसरा बेवा जो हैं सैयबा जो हैं वो हज़रत सौदा रल्लाह ताला अन्हा हैं, नेक हैं, साले हैं, उनके शौहर का इंतकाल हो चुका है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दोनों से मेरा तस्करा कर दीजिए, दोनों से मेरा तस्करा कर दीजिए। हज़रत खौला बिन्त हकीम रल्लाह ताला अन्हा दोनों तरफ गए, उधर भी जाके बताया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे ऐसे मैंने कहा तो आपने ऐसा कहा, और इधर भी जा करके खुशी खुशी हज़रत आयशा अल्लाह ताला अन्हा के वालदा से जिक्र किया कि बड़ी खुशबख्ती है आपके लिए, बड़ी खुशनसीब हैं, आपकी बेटी के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रिश्ता है। उन्होंने कहा अच्छा ये बात है, अभी रुकिए अबू बकर अल्लाह ताला अन्हा को आने दीजिए। वो आए तो उनसे भी जिक्र किया कि आप लिए खुशनसीबी हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मेरी ऐसी बात हुई और आपने ये कहा कि मेरा जिक्र कर देना, यानी आप एक तरीके से राजी हैं। चुनाचे वो फरमाते हैं कि वो तो उनकी भतीजी लगेंगी, यानी हम लोग तो भाई भाई हैं। तो जा करके हज़रत खौला बिन्त हकीम अल्लाह ताला अन्हा ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिक्र फरमाया कि वो बकर कह रहे हैं कि आप उनके भाई, वो आपकी भतीजी लगेगी।
तो अल्लाह के नबी ने फरमाया भाई दीन के एतबार से हैं भाई, बाकी कोई ऐसा रिश्ता नहीं है जो महरमात में से हो। लिहाजा इस सुनने के बाद जाकर के वो बताती हैं, अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला राज़ी हो जाते हैं और कहते हैं आ जाए हम निकाह कर देते हैं। बस यही मामला था, वो 6 साल की उम्र थी। अम्मा आयशा फरमाती हैं कि मेरा निकाह पढ़ा दिया गया और मैं उस वक्त 6 साल की थी, ये निकाह हुआ। इसी को अल्लाह के नबी आयशा अल्लाह ताला अन्हा ने मज़ीद रवायत किया है कि जिस वक्त अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तज़व्वजहा वही बिन्तु सित्त सिनीन, कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे निकाह किया तो उनकी उम्र 6 साल थी। वह उदखिलत अलैहि, और उन पर जब दुखूल फरमाया यानी जब रुखसती हुई, वही बिन्तु तिसइन, तो वो 9 साल की थी। वह मकथतु इंदहा तिसअ, फरमाती हैं और मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजियत में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 9 साल मजीद रही, यानी रुखसती के बाद 9 साल। जब आपकी रुखसती हुई 9 साल उम्र थी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल हुआ, उस वक्त आपकी उम्र 18 साल थी। इस रवायत के इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने जिक्र किया, और पहला जो मैंने जिक्र किया हौला खौला बिन हकीम अल्लाह ताला अन्हा की रवायत, वो जो है मौजमुल कबीर में है, सनद हसन दर्जे की सनद है उसकी। तो ये पूरा प्रोसेस रहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आयशा अल्लाहु ताला अन्हा से निकाह का। इसमें कहीं भी देखिए इस पूरे वाक़े में क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहल की, हज़रत आयशा से निकाह करने में कहीं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहल की? नहीं। पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपके दिल में बात डाली, हज़रत जिब्रील को आपके सूरत लेकर के भेजा कि दिखाइए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, वहीं से कहा हिया ज़ौजतुका फिद दुनिया वल आखिरा, ये आपकी बीवी होने वाली है दुनिया में भी और आखिरत में भी। यहाँ अल्लाह के नबी ने मुतालबा नहीं किया था कि अल्लाह आयशा से मेरा निकाह करा दें। दूसरा, निकाह का पैगाम आपने नहीं भेजा, बल्कि खौला बिन्त हकीम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने जब देखा कि आप गमजदा हैं, आमुल हुस्न हो चुका, बीवी का इंतकाल हुआ, चचा का इंतकाल हुआ, तो ऐसा लगा कि कोई इनका गमगुसार होना चाहिए, कोई इनके साथ होना चाहिए, इसलिए वो रिश्ता लेकर के आई। अल्लाह के नबी ने रिश्ता नहीं भेजा था, बल्कि वो रिश्ता लेकर के आई, और उन्होंने दोनों ऑप्शन रखा है कि एक बेवा है और एक बाकरा है, दोनों में से जिससे आप चाहें। अल्लाह के नबी ने कहा दोनों का, पूछा कौन कौन, बताया कि फ़ला फ़ला। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि दोनों का जाके मेरा जिक्र कर देना, कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं थी, सीधा मामला जाके जिक्र कर देना। उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत आयशा अल्लाहु ताला अन्हा का निकाह हो जाता है। यहाँ इससे बतलाना ही मैं चाहता हूँ, हज़रत आयशा से निकाह करने में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जानिब से कोई इकदाम नहीं किया, या तो अल्लाह ने आपके दिल में बात डाली, और दूसरा एक आप ही के समाज के रिश्तेदारों में से खौला बिन्त हकीम ने आपकी जानिब खुद पैगाम लेकर के आई, उसके बाद आपने रजामंदी का इजहार किया, और फिर जो निकाह हुआ है वो अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो वली थे उनकी इजाज़त से हुआ है, ज़बरदस्ती नहीं। यहाँ एक बात लोग कहते हैं कि आयशा अल्लाहु ताला अन्हा से निकाह करने के लिए नऊद बिल्ला अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को लालच दी गई थी कि आप हमारे साथ हैं, हुकूमत हमारे हाथ में आने वाली है, आइंदा आप हमारे जानशी होने वाले हैं, लिहाजा बेटी का निकाह हमसे कर, नौद बिल्ला, इस तरह की बातें लोग कहते हैं। इस पूरे वाक़े को मैंने इसलिए जिक्र कर दिया है ताकि एकदम क्लियर रहे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहीं भी इकदाम नहीं किया है कि मैं आयशा अल्लाह ताला अन्हा से निकाह करूंगा, ना अल्लाह से आपने इसके लिए दुआ की है और ना ही आपने रिश्ता भेजा है, बल्कि रिश्ता कोई और लेकर के आया है, आपने सुना, पसंद आया, आपने हाँ कह दी और कहा जाके जिक्र कर दो, और जब उधर से रजामंदी आई तो उसके बाद निकाह हुआ है। ये एक बात। दूसरी बात, शरीयत इस्लामिया में निकाह के लिए उम्र की कोई कैद नहीं होती, कितने साल में हो जाए तब निकाह हो, ये तो बाद के लोगों ने वो तमाम चीज़ें शुरू की हैं, वरना शरीयत इस्लामिया में और दूसरे भी मदाहिब के अंदर निकाह के लिए उम्र की कोई कैद नहीं रही। अगर कोई चीज़ है तो ये थी कि लड़की या लड़का बालिग हो जाए, दूसरी बात जिस्मानी तौर पर और ज़हनी तौर पर उसके लिए तैयार हो जाए। अगर ये चीज़ आ गई तो उनसे निकाह किया जा सकता है उनकी इजाज़त के साथ, बिला इजाज़त के भी नहीं किया जा सकता, और इसी तरीके से रुखसती के लिए बगैर बुलूगत के भी नहीं हो सकता है, और
इसी तरीके से इस बात का ख्याल रखा जाएगा कि जहनी तौर पर वो तैयार हो जाएं, जिस्मानी पर तौर पर इस लायक हो जाएं कि रुखसती की जा सके, तो शरीयत बिल्कुल इजाज़त देती है, चाहे वो किसी भी उम्र के मरहले में हो। अगर ये चीज़ 9 साल की उम्र में हो जाती है, वाकई रुखसती की जा सकती है। लेकिन अगर 19 साल, 29 साल, 49 साल की उम्र में ये चीज़ नहीं आती है, तो उनका निकाह नहीं होना चाहिए। यानी बताना ये है कि उम्र की वजह से निकाह का ताल्लुक नहीं है, बल्कि बुलूगत होनी चाहिए, जिस्मानी और जहनी तौर पर तैयारी होनी चाहिए। अगर ये चीज़ आती है तो निकाह किया जा सकता है। अब बुलूगत कितनी उम्र में आ रही है वो देखा जाएगा, और जहनी तौर पर, जिस्मानी तौर पर कब तैयार हो जा रही हैं ये देखा जाएगा। इसके हवाले से जो हम देखते हैं तो मुख्तलिफ़ इलाक़ों में, मुख्तलिफ़ अवकात में बच्चियाँ या बच्चे बालिग होते हैं और उनकी शादियाँ होती। यहाँ कुछ होगा किसी इलाके में, कुछ होगा और किसी इलाके में कुछ होगा, ऐसा आप देखेंगे। अरब का जो माहौल है, और आज तो खान पीन के एतबार से लोग कहते हैं जहाँ खान पीन थोड़ा सा गर्म होता है, हिंदुस्तान के अंदर भी बच्चियाँ जल्दी बालिग होने लगी, 11-11 साल में बुलूगत आने लगी, ऐसे वाक़यात हैं। बच्चों के भी जल्दी वाला खान पीन के एतबार से, क्या हम खा रहे हैं, कहाँ रह रहे हैं, इसकी वजह से तमाम मसाइल पैदा हो रहे हैं। तो अरब का जो मुल्क था, वहाँ का खान पीन भी गर्म चीज़ें हैं और माहौल भी है, और उस दौर में, इस मरहले में बच्चियाँ बालिग हो जाया करती थीं। तो कोई ये जुल्म ही नहीं था कि नाबालिग से आपने निकाह कर लिया या रुक सक, नहीं, वो बालिग हो चुकी थीं, और इसी तरीके से जहनी तौर पर, जिस्मानी तौर पर वो तैयार थीं, इजाज़त भी उनकी जानिब से थी, वली की भी इजाज़त थी, कोई ज़बरदस्ती का मामला नहीं था। अम्मा आयशा अल्लाह तआला अन्हा के निकाह तो हो गया, रुखसती से पहले उनकी वालदा उनको कई चीज़ें खिलाया करती थीं ताकि थोड़ा जिस्म मजबूत हो जाए, तैयार कर रही थी जिस्मानी तौर पर। और जब ये महसूस हुआ कि हाँ अब ये तैयार हो गई हैं, तो उन्होंने ख़ुद रुखसती का पैगाम भेजा कि अब इनको रुखसत किया जाएगा। अल्लाह के नबी ने नहीं कहा कि उनको रुखसत कराइए, खुद उन्होंने रुखसत करा के भेजा। तो ये इसमें कहीं कोई ज़ोर ज़बरदस्ती की बात नहीं थी, और उस दौर में ये बहुत मामूल की चीज़ थी, लोग इसको ऐब नहीं समझा करते थे। अल्लाह के नबी के अलावा कितने ऐसे लोग हैं जो जिनकी शादी ऐसे बच्चियों से हुई थी, समाज में उसको ऐब नहीं समझा जाता था। ऐसे ऐसे तारीख की पढ़िए तो उसमें मिलता है कि 11 साल की उम्र में बच्ची की वलादत हुई, यानी एक बच्ची का निकाह हुआ, 11 साल की उम्र में विलादत होती एक बच्ची की, और आगे चलकर ये बच्ची जो आज पैदा हुई है 11 साल बाद ये भी एक बच्ची को जन्म देती, जो पहली जिसका निकाह हुआ था 21 साल की उम्र में वो नानी बन जाती। ये है, तारीख की किताबों में मज़कूर है, और कोई गलत नहीं। वजह यही, और ये भी चीज़ है कि एक दो नहीं कई वाक़यात हैं। यहाँ सिर्फ ये मैं जोड़ना चाहता हूँ कि ये सिर्फ इस्लाम के अंदर नहीं था कि इस्लाम में कम उम्र में शादी हो रही थी, बाकी दिगर मज़ाहिब के अंदर भी आप देखेंगे वहाँ भी यही कैफियत थी। बल्कि हिंदुइज्म के अंदर भी जाइए वहाँ भी यही चीज़ थी, ईसाइत के अंदर भी जाइए वहाँ भी यही चीज़ थी। यानी एकदम ये रवाज था, ये ऐब की बात नहीं थी। अगर ये ऐब की बात होती, ज़रा सा सोचिए, अगर ये ऐब की बात होती तो कुफ्फारे मक्का इसको उछालते कि नहीं, या मुनाफिकीन अल्लाह के नबी को बदनाम करने के लिए इस चीज़ को उठाते कि नहीं उठाते? अगर ये समाज में कोई, उस समाज में कोई ऐब की चीज़ थी, आज जैसे इसको लोग ऐब समझते हैं, अभी कोई निकाह कर ले तो क्या होगा, चाहे उम्र दराज औरत छोटे बच्चे से शादी कर ले, यानी एकदम नौजवान हो उससे, और या कोई उम्र दराज शख्स किसी छोटे बच्चे से शादी कर ले जो अभी बुलूगत को पहुँची है, पूरे समाज में वो फैल लग रहे, फलाना ने फलां से शादी कर लिया है, उसको गैरत नहीं आती अपनी बच्ची जैसी उम्र उसके साथ, क्योंकि आज के समाज में ये एक ऐब बना दिया गया है, इस वजह से ये ऐब दिख रहा है। उस समाज में ऐब नहीं था, अगर ऐब होता तो सबसे पहले कुफ्फार इसको उठाते, मुनाफिकीन इसको उठाते, वो तो तलाश में रहते थे ना कि किस तरीके से मौका मिले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम बदनाम करें, कोई मौका हाथ से जाने नहीं देते थे, और अगर मौका ना मिले तो वो गढ़ा करते थे, इल्ज़ाम लगाया करते थे। क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पागल थे?
बदनाम करने के लिए मजनू कहा उन्होंने। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जादूगर थे, उनको भी मालूम था कि कुरान जो पढ़ते हैं वो जादू नहीं है, उसकी अपनी एक तासीर है, लेकिन बदनाम करने के लिए आपको साहिर कहा गया, जादूगर कहा गया, और ना जाने कौन कौन से अलकाब लगाए गए। क्यों? नबी को बदनाम करना है, नबी की शान में गुस्ताखी करना है, ताकि इनकी दावत लोग कबूल ना करें। मुनाफिकीन को ज़रा देखिए कि शादी के मसाइल को लेकर के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक शादी पर उन्होंने एतराज़ किया है। इंशाल्लाह आगे वो बात आएगी। हज़रत ज़ैनब बिन जहश रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हैं, जो हज़रत ज़ैद की बीवी थी, ज़ैद बिन हारिसा, जिनको अल्लाह के नबी ने मुतबन्ना अपना मुँह बोला बेटा बना लिया था। होता है ना कि वो किसी और की औलाद है, लोग अपना बेटा बना लेते हैं, तो ये बेटा बना लेना या बेटी बना लेना दूसरी की औलाद को, ये हकीकी औलाद जैसी नहीं होती, लेकिन उस ज़माने में अगर कोई किसी शख्स को मुतवन्ना बना ले, लयपालक बेटा बना ले या अपना बेटा करार दे ले, तो लोग एकदम उसको हकीकी बेटा मानते थे, कि जिस तरीके से अपना सगा बेटा है उसी तरीके से वो भी बेटा है। जैसे सगे बेटे को विरासत में हिस्सा मिलता है, वैसे लयपालक बेटे को विरासत में हिस्सा मिलेगा। जैसे सगे बेटे की बीवी से शादी नहीं की जा सकती अगर बेटा तलाक दे दे, तो वैसा था कि अगर मुंह बोला बेटा अपनी बीवी को तलाक दे दे, तो उससे जो जिसने बेटा बनाया है वो निकाह नहीं कर सकता था। ये गलत रस्म थी। अल्लाह रब्बुल आलमीन को हुक्म हुआ कि इस रस्म को मिटाना है, और कहा कि ज़ैनब बिन जहश जिनका निकाह हज़रत ज़ैद से हुआ उनकी अनबन है, वो तलाक देने वाले हैं, उनसे आप निकाह कर ली। जैसे आपने निकाह किया वैसे ही लोगों ने एतराज़ किया है। ये देखो, अपने बेटे की बहू अपने बेटे की बीवी से निकाह कर रहे हैं, और ना जाने क्या क्या कहा कि एक बार उन्होंने देख लिया था हज़रत ज़ैनब को, बहुत खूबसूरत थी, इस वजह से हज़रत ज़ैद पर दबाव डाला कि तुम तलाक दे दो, उसके बाद हम निकाह कर लें। नऊज़ुबिल्लाह। इन्हें शादी के मसाइल में भी उन्होंने एतराज़ किया, लेकिन इस पर एतराज़ क्यों नहीं किया? कम उम्री की शादी भी एतराज़ क्यों नहीं किया? अम्मा आयशा की 9 साल पर रुखसती पर एतराज़ उन्होंने क्यों नहीं किया, जबकि दूसरी शादी पर एतराज़ कर रहे हैं? इस वजह से कि वो उनके ज़माने के उनके ज़माने के एतबार से एक ऐब की चीज़ थी, उसको उन्होंने उठाया, बदनाम करने की कोशिश की। लेकिन कम उम्री में शादी करना, रुखसती हो जाना, ये ऐब नहीं था उस दौर में, इसीलिए कुफार ने इसको कभी उठाया नहीं, बदनाम करने की इसके जरिए से कोशिश नहीं की। इसी तरीके से एक और चीज़ देखिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यही बीवी अम्मा आयशा अल्लाहु ताला अन्हा मुनाफिकीन ताक में रहा करते थे, कहाँ मौका मिले, किस कैसे हमको मौका हाथ आ जाए और हम नबी को परेशान करें, नबी की इज्जत पर इज्जत व आबरू पर हम हाथ डालने की कोशिश करें, आपको बदनाम करने की कोशिश करें, वो तलाश में रहा करते थे। अम्मा आयशा अल्लाहु ताला अन्हा एक गज़वा में थी, गज़वा बनू मुस्तलिक उसका नाम था, वहाँ से वापस आ रही थी, एक जगह पड़ाव डाला गया और वो वहीं छूट गईं, किसी वो तफसील दूसरी है आप पढ़ लेना, वहाँ आप छूट गईं, लश्कर कूच कर गया। सफ़वान इब्ने मुअत्तल अल्लाहु ताला अन्हा की जिम्मेदारी थी कि आप पीछे पीछे आइए, कोई सामान छूटा हो तो लेके आना। वो उसी तलाश में थे, लश्कर कूच कर चुका है, अम्मा आयशा अल्लाहु ताला अन्हा को देखा कि वो तो लेटी है वहाँ पर, लोग उनको भूल गए थे, वो कज़ाए हाजत के लिए गई थी या अपने हार की तलाश के लिए गई थी, लोगों ने सोचा कि वो हौदत में मौजूद हैं, उठा करके हौदत ऊँट पर रख दिया और ये अभी पीछे हैं, लश्कर कूच कर चुका है, ये आई देखा कोई नहीं, क्या करें, कहा यहीं लेटते हैं, यहीं बैठते हैं, और जब अल्लाह के नबी को पता चलेगा तो लोगों को भेजेंगे लेने के लिए। कहती हैं कि मैं वहीं बैठी और बैठते ही मुझे नींद आ गई और मैं सो गई। सफ़वान इब्ने मुअत्तल अल्लाहु ताला अन्हु की जिम्मेदारी थी, चुनाचे वो ढूंढते हुए आए, देखा कोई है, वहाँ पहुँचते हैं, देखते हैं अम्मा आयशा अल्लाहु ताला अन्हा, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजून, अल्लाह के नबी की बीवी। चुनाचे अल्लाह के हज़रत आयशा की नींद खुल जाती है और इसके अलावा कोई गुफ्तगु नहीं होती। वो ऊँट बैठाते हैं, ऊँट पर सवार होती हैं, लेके चल देते हैं आगे, जहाँ काफिला पड़ाव डाले हुए था वहाँ पहुँच करके जब मुनाफिकीन ने देखा, अब्दुल्ला बिन उबै ने देखा कि अरे ये क्या, ये अकेली हैं सफ़वान इब्ने मुअत्तल के साथ, फौरन उसने पूरा गढ़ के तैयार कर दिया नऊज़ बिल्लाह कि इनका इनके साथ ऐसा ऐसा वैसा वैसा। वाकई इसका मशहूर है, यही अम्मा आयशा हैं, यही अम्मा आयशा हैं। मुनाफिकीन एक गलत बात को सच करने की कोशिश की, इल्ज़ाम लगाया, नबी को बदनाम करने की कोशिश की इनके दरिया से। लेकिन सवाल ये है कि अगर कम उम्री में ये ऐब था
तो इस मसले को मुनाफिकीन ने कभी क्यों नहीं उठाया है? पता यह चला कि उस दौर में यह ऐब था ही नहीं, किसी के यहाँ यह गलत नहीं था। ऐसी शादियां होती थीं, और जो आप आज खदशात जाहिर किए जाते हैं ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, कुछ नहीं हुआ करता था, क्योंकि जिस्मानी तौर से वो इस तरीके से वो लोग तैयार हो जाया करती थी। लिहाजा ये ऐब नहीं था, और ऐब नहीं था तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है तो कोई गलत काम नहीं किया। अव्वल तो अल्लाह के हुक्म से किया है, दूसरा उस समाज के अंदर भी गलत नहीं था। लिहाजा अगर समाज के अंदर गलत हो और उसके बावजूद करते तो ऐसा होता कि हाँ ये अय्याशी कर रहे हैं नऊज़ बिल्ला, लेकिन नहीं, इस तरह की कोई चीज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं की है। तो ये अम्मा आयशा अल्लाह तआला अन्हा से कम उम्री में शादी आपने किया तो कोई अय्याशी की वजह से नहीं थी, बल्कि ये अल्लाह के हुक्म से था, उनके वालदेन की रजामंदी से था, अम्मा आयशा अल्लाह ताला अन्हा की रजामंदी से था। उस ज़माने में कोई ऐब की बात नहीं थी, बल्कि बहुत सारी शादियां ऐसी हुआ करती थीं मुसलमानों में भी गैर मुस्लिमीन में भी, और ये कोई जुल्म की बात नहीं थी। और ऐसा भी नहीं था कि ज़बरदस्ती अबू बकर सिद्दीक़ अल्लाह ताला अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अम्मा आयशा का निकाह कर दिया और राजी ना रहा। शरीयत का एक मसला है कि अगर वली एक नाबालिग बच्ची का निकाह किसी से कर दे, नाबालिग बच्ची है उसका निकाह किसी से कर दे, बच्ची आज बालिग हो जाए और वो ये कह दे कि मैं इस निकाह के से राजी नहीं हूं, तो शरीयत कहती कि बच्ची की बात मानी जाएगी, जबरदस्ती किसी के साथ उसको बांधा नहीं जा सकता। अम्मा आयशा अल्लाह ताला अन्हा को इस पर कोई एतराज़ नहीं था, ना उनके वालदेन को एतराज़, ना अम्मा आयशा को एतराज़, ना उस ज़माने के लोगों को एतराज़, ना नबी को एतराज़, किसी को एतराज़ नहीं। आज हम एतराज़ करने बैठे हैं, भाई जिनका मामला है उनको कोई तकलीफ़ नहीं है, जिनके साथ मामला है उनको कोई तकलीफ़ नहीं, जिस वक्त के मामला है उस वक्त के लोगों को कोई तकलीफ़ नहीं। ये बस ज़्यादा दिन नहीं, बस ज़्यादा से ज़्यादा 50 साल पहले से इस तरह का मामला शुरू हुआ है। ये एतराज़ इसको बनाया गया, ये ऐब बनाया गया। अम्मा आयशा अल्लाह ताला अन्हा तो इस शादी पर फख्र किया करती थी, इस शादी पर आप फख्र करती थी, और बाज़ मौके पे मौका आया कि अगर जुदा होना चाहो जुदा हो जाओ, मौका दिया गया। एक मौका था, सुन लो वाकया, मदीना में थोड़ा खुशहाली आ गई थी तो अंसारी सहाबा अपनी बीवी बच्चों का खर्च बच्चे बढ़ा दिए थे, वो देख करके उम्महातुल मोमिनीन में मुतालबा करना शुरू किया हमारा भी नफ़का बढ़ाया जाए, और बाकायदा उसके लिए धरने पे बैठ गई। धरना से मुराद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घेर के बैठ गई, क्या मुतालबा है? हमारा नफ़का बढ़ाया जाए, हमारा नफ़का बढ़ाया जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर नाराज़ हो गए। अल्लाह के नबी का कहना है कि यही हमारी आमदनी है, इसमें रहना है तो रहो वरना जा सकती हो। और बाकायदा अल्लाह ताला ने आयत करीमा नाज़िल फरमा दी, या अय्युहन्नबी कुल अज़वाजिक इन कुन्तुन्न तुरिदनल हयातद दुनिया वज़ीनतहा फतअलैन उमत्तिउकुन्न वअसर्रिहकुन्न सराहन जमीला वइन कुन्तुन्न तुरिदनल्लाह वरसूलहु वद्दारल आखिरा फइन्नल्लाहा अअद्दा लिल मुहसनाति अज्रन अज़ीमा। ए नबी, अपनी बीवियों से आप कहिए कि अगर उनको दुनियावी चमक दमक चाहिए, नानो नफका में इजाफा चाहिए, तो ऐसा है कि आओ तुमको हम रुख्सत कर देते हैं, जाओ ऐश से रहो, और अगर अल्लाह उसके रसूल को पसंद करती हो, अल्लाह उसके रसूल से राज़ी हो तो रहो, इसी में रहना है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे लोगों के लिए जन्नत तैयार कर रखा है, बेहतरीन अजर तैयार कर रखा है। यानी जो वादा था उधार का वादा था, यहाँ नहीं तो वहाँ मिलने वाला है। जब यह आयत करीमा नाजिल हुई, देखिए मोहब्बत, लोग कहते हैं कि छोटी बच्ची से शादी, इतना उम्र में इतना फासला है, कैसे मिजाज मिलता होगा, ज़बरदस्ती वाला मामला होगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अम्मा आयशा को बुलाया, सबसे पहले अम्मा आयशा को बुलाया और कहा, देखो एक बात मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, इसका जवाब देने से पहले अपने वालदैन से मशवरा कर लेना। उम्र कम थी ना, उम्र कम थी, बाल लोग साबित करना चाहते, नहीं उम्र कम नहीं थी उस वक्त, अल्लाह उनकी उम्र निकाह रुखसती वो 19 साल थी, गलत साबित करते हैं बहरह, उम्र कम थी। अल्लाह के नबी ने फरमाया एक बात पूछूंगा, जवाब देने से पहले अपने वालदैन से मशवरा कर लेना। आपने फरमाया पूछिए, तो अल्लाह के नबी ने यही आयत करीमा पेश कर दी कि अल्लाह ने हुक्म नाज़िल कर दिया है कि अगर दुनिया चाहिए तो जा सकते हो,
और आखरत चाहिए, अल्लाह उसके रसूल से मोहब्बत है, तो ऐसे ही रहना है। अम्मा आयशा फरमाती, अल्लाह के नबी आपके मामले में मुझे अपने वालिदैन से मशवरा की ज़रूरत है, हम तो हमेशा आपके साथ रहेंगे। और एक बात कहती हैं कि अल्लाह के नबी मैंने जो जवाब दिया है ना, अभी जा करके आप दूसरी बीवियों से भी यही बात कहेंगे, तो मेरा वाला जवाब उनको मत बताना, मेरा जवाब उनको मत बताना कि आयशा ने क्या जवाब दिया है। अल्लाह के नबी ने फरमाया मैं तो ज़रूर बताऊँगा, यहाँ सिर्फ दिखलाना ये चाहता हूँ कि दोनों के इतनी मोहब्बत है, इतना लगाव है, एक दूसरे के साथ इतना खुश हैं, लोगों को एतराज़ है, दूसरे लोगों को एतराज़ है। यानी मौका मिला, अगर ज़बरदस्ती का मामला था तो जा सकती थी ना, मुझे नहीं रहना है, हमारी कम उम्र है फिर भी हमारा निकाह कर दिया गया, ज़बरदस्ती का मामला है, छोड़ के जा सकती थी। लेकिन कहा अल्लाह के नबी आपके बारे में मशवरा भी करने की ज़रूरत नहीं, और ख्वाहिश क्या है कि मैं अकेली रहूं तो बेहतर है, इसलिए कहा कि मेरा जवाब उन लोगों को मत बताना। अल्लाह के नबी ने मैं सबको बता दूंगा, इन ख्वाहिश थी ना कि वो अपने एतबार से जवाब दें, हो सकता है कुछ लोग चली जाएं, नहीं रहना है हमको, लेकिन जब ये सुन लेंगी आयशा ने ऐसा का जवाब दिया है तो सब वही जवाब देंगी। यानी ख्वाहिश थी कि अकेले रहने का मौका मिल जाए, इतनी खुशगवार जिंदगी है और फिर भी एक दूसरे पर जुल्म की बात की जा रही है, एतराज़ किया जा रहा है। बहरहाल ये चंद चीज़ें हैं कि अम्मा आयशा अल्लाह ताला अन्हा से जो निकाह हुआ अल्लाह के नबी का, अल्लाह के हुक्म से हुआ है, उनके वालदैन की रजामंदी से हुआ है, अम्मा आयशा की रजामंदी से हुआ है, और इसी तरीके से निकाह होने के बाद दोनों बहुत खुश थे, कहीं कोई ऐसी बात नहीं आती कि जुल्म का शायबा भी रहा हो या अम्मा आयशा उससे राज़ी ना रही हों या कोई राज़ी ना रहा हो, पूरे समाज के अंदर तमाम मुसलमान उससे राजी थे। आखिरी बात करना है, वक्त बहुत तेज़ी के साथ जा रहा है। एक बात जो कही जाती, इतनी ज़्यादा शादियाँ, 11-11 शादियाँ की, तो ये तो कोई वही सबसे कर सकता है जो अय्याश किस्म का हो, नऊज़ बिल्लाह, अल्लाह के नबी तो ऐसे नहीं थे, वही कुछ यहाँ रखा कुछ वहाँ रखा, कुछ वहाँ छुपाया कुछ वहाँ छुपाया, कुछ बगैर निकाह के तो चल रहा है, अय्याश तो ऐसे हुआ करते। तो कहते हैं कि 11-11 निकाह किया। यहाँ पर अगर हमसे कोई सवाल करे, हम मोमिन हैं, नबी से मोहब्बत है, नबी से अकीदत है, नबी का दिफा भी करते, हमारा क्या जवाब होगा, हमारा क्या जवाब होगा? ये हर मुसलमान को इसके लिए तैयार होना पड़ेगा। वो धरना, वो इहतजाज, नारे तकबीर, अल्लाह अकबर, नारे, वो सब होता रहेगा, उससे काम नहीं बनने वाला है। थोड़ा मेहनत करो, थोड़ी सी कोशिश करो और नबी के बारे में पढ़ो कि हमारे नबी कैसे थे, कैसी उन्होंने ज़िंदगी गुजारी। दो फ़ायदा होगा, एक तो कि हम भी उनके देख करके अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे तो हमारा घर खुशगवार हो जाएगा। शादी ब्याह के मामले में इतने मसाइल हैं मुस्लिम समाज के अंदर, मुस्लिम घरानों के अंदर, कि बयान नहीं किया जा सकता। लेकिन लोग उसको हल कैसे करते हैं? समाज के एतबार से, ख़ानदान के एतबार से। हमारे ख़ानदान में ऐसा होता है, लड़की के तो हमारे ख़ानदान में ऐसा होता है, हमारे समाज में ये, उनके समाज में इस तरीके से। हम क्यों ये नहीं कहते कि आओ, ना हमारा ख़ानदान, ना आपका ख़ानदान, ना मेरा समाज, ना आपका समाज, हम दोनों इस मामले को अल्लाह के नबी की अदालत में पेश कर देते कि इस मसले को अल्लाह के नबी ने कैसे हल किया है। चाहे जो फैसला आए हम भी कबूल करेंगे, आप भी कबूल कर लीजिए, मामला हल हो जाएगा। मामला फंसता कहाँ है कि हम बजिद हैं कि इस घर में रहना है तो हमारे तरीके से रहना होगा। ये घर आपका नहीं, अल्लाह का है, ये पूरी कायनात अल्लाह की है, यहाँ आपका नहीं, अल्लाह के चलेगी, और अल्लाह हमने जो चलाया है नबी की सीरत के जरिए से बताया है। इस एतबार से जिसकी शादी हुई वो भी, और जिसकी शादी नहीं है वो भी, जिसकी नई शादी वो भी, हर एक को चाहिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जाने कि अपने घर को, अपने बीवी बच्चों को कैसे लेके चलते थे, कैसे माहौल थे, किस एतबार से ज़िंदगी भर। अगर ऐसा है यकीन जानिए मस्जिद में बैठ के हम बोल रहे हैं कि इंशाअल्लाह हमारी ज़िंदगी खुशगवार हो जाएगी। और दूसरा फ़ायदा ये होगा सीरत पढ़ने से कि कोई हमारे नबी पर एतराज़ करेगा तो हम मुंह दबा के पीछे नहीं हटेंगे, जवाब देंगे,
जवाब देंगे, बताएंगे भाई ये ऐसा है इस बुनियाद पर। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 11 शादियां की, क्यों की हैं? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में 10 शादी, 11 शादी, 12 शादी, 8 शादी वो आम सी बात थी, आम सी बात थी, लोग कर रहे थे। इसीलिए जब अल्लाह का हुक्म आया कि मोमिनीन 4 से ज़्यादा नहीं करेंगे, तो बाद सहाबा इकराम थे जिनकी 8 बीवियाँ थीं, अब ये हुआ कि 4 ही रखना है, 4 को छोड़ना है, किनको छोड़ें किनको रखें, तो उसका भी कायदा बताया गया कि इस तरीके से कर लीजिए। बहरहाल बताना ये है कि उस दौर में रवाज था ज़्यादा शादियाँ करने का, 8 शादियाँ जो मिसाल मैंने दिया सहाबी रसूल का मामला था, और भी लोगों ने शादियाँ की थी, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया था। कब तक नहीं किया था? 54 साल की उम्र तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बीवी के साथ थे। 50 की उम्र पहुंची, अम्मा खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा 25 साल गुजार के आपके साथ रुख्सत हुई। उसके बाद हज़रत सौदा बेवा हैं वो आईं, अम्मा आयशा से निकाह हुआ लेकिन रुख्सती वहाँ हुई। यानी 54 साल तक या 53 साल तक आप माने तो इतने दिनों तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक से ज़्यादा शादी नहीं की है, यानी एक बीवी आपने रखा है। अब 54 साल उम्र होने के बाद किसी को अय्याशी सूझेगी? नहीं। लोग हालांकि कर रहे थे और आप करते तो कोई गुनाह की बात नहीं थी और समाज गलत नहीं मानता, आम सी बात थी वहां तो, इसीलिए पाबंदी लगाया कि 4 से ज्यादा मत रखिए। इसकी हिकमतें थी। शादी सिर्फ ख्वाहिशात की तकमील के लिए नहीं होती, उसके पीछे बहुत सारी हिकमतें होती हैं, मकासद हुआ करते हैं। ख़ास तौर से कोई बड़ा शख्स है, बड़ी पोस्ट पर है, समाज में एक बड़ा किरदार उसका है, उस एतबार से उसकी बहुत सारी और ज़रूरतें होती हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 11 जो शादियाँ कं, उसकी हिकमतें जब हम देखते हैं तो कई चीज़ हमारे सामने आती हैं। एक ये कि उस वक्त जो ज़रूरत पेश आई, बेवा की कसरत होने लगी, उनके शौहर जंगे बदर में, जंगे उहुद में शहीद हो गए, तो उनको संभालेगा कौन? 70-70 सहाबा कराम जंगे उहुद में शहीद हो गए और सबकी एक से ज़ायद बीवियाँ हुआ करती थीं, तो इतनी ज़्यादा बेवा औरतें समाज में मौजूद हैं तो उस समाज को संभालेगा कौन? तो एक चीज़ ये राइज की आपने कि बेवाओं से शादी किया जाए, निकाह बेवगान खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया और दूसरे सहाबा किराम को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हक में दिया। अम्मा खदीजा से आपने निकाह किया तो आपकी ज़रूरत थी कि शादी उम्र हो चुकी थी। उनके इंतकाल के बाद हज़रत सौदा से निकाह किया, वो भी बेवा थी लेकिन एक ज़रूरत थी। अम्मा आयशा से निकाह किया, वाहिद अम्मा आयशा अल्लाह तआला अन्हा हैं जो बेवा नहीं थी, मुतल्लका नहीं थी, बाकरा थी, बाकी सब बेवा हैं या से या मुतल्लका। तो ये 3 को छोड़ करके बकिया जो निकाह हुआ उनमें से 3-4 तो ऐसी हैं जो बेवा हो चुकी थी, उनका कोई देख रेख करने वाला नहीं था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे निकाह किया। जैसे उमर बिन खत्ताब अल्लाह तआला अन्हा की बेटी उम्मे हफ्सा अल्लाह तआला अन्हा हमारी माँ हैं, उनका निकाह हुआ था खुनैस बिन हुज़ाफ़ा सहमी अल्लाह तआला अन्हों से। ग़ज़वा बदर में वो ज़ख्मी हुए और फिर बाद में वही ज़ख़म उनकी मौत का सबब बन गया, ये बेवा हो गई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे निकाह किया। दूसरा ज़ैनब बिन्त खुज़ैमा अल-हिलालिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा हैं, इनके शोहर उबैदा बिन हारिथ हैं, बदर में शहीद हो गए थे, अल्लाह के नबी ने इनसे निकाह किया। तीसरा है उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा बिन्त अबी उमय्या रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, इनके शोहर अबू सलमा थे, बच्चे थे, इनका इंतकाल हो गया, बहुत परेशान थी और इनका मामला यह था कि एक दुआ है कि कभी देखिए कोई गम लाहिक हो जाए, कोई परेशानी लाहिक हो जाए तो हम इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ते हैं, वो पढ़ें और साथ में है कि अल्लाहुम्मा खलिफ, अल्लाह इसका बेहतरीन बदला हमको दे दे। वो फरमाती हैं कि अबू सलमा इतने बेहतरीन शौहर थे कि मेरे तसव्वुर ही में नहीं था कि उनसे बेहतर कोई शौहर होगा,
अल्लाह के नबी ने वो दुआ सिखलाई। ये दुआ जो भी पढ़ेगा अल्लाह ताला उससे बेहतर उसको इनायत फरमाएगा। वो कहती हैं कि इस दुआ को पढ़ूंगी मैं तो अबू सलमा से बेहतरीन शौहर कौन मिल सकता है, ऐसा कोई शौहर हो ही नहीं सकता। उनके तसव्वुर में नहीं था कि मेरा निकाह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हो जाएगा। बहरहाल जब उनकी इद्दत पूरी हुई, उनके कई बच्चे थे, बेवा हो चुके थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तरफ निकाह का पैगाम भेजा और इस तरीके से उनके उनसे निकाह हुआ। ये तीन निकाह मैं दिखा रहा हूँ कि बेवा समाज में जब ज़्यादा हुई तो उनके जो है आपने किफ़ालत के लिए निकाह खुद किया और दूसरे सहाबा इकराम को भी तलकीन की, उन्होंने भी निकाह किया। इस तरीके से जो बेवाएँ थीं उनका कोई सहारा बन गया। एक मकसद ये था कि जो बेवा हैं उनसे निकाह कर लिया जाए ताकि इस तरीके से उनके खर्च बर्च का इंतज़ाम हो, उनकी किफ़ालत का मामला हो। दूसरा मकसद था समाज में कोई ऐब है उसकी इस्लाह करना है, उसके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हुक्म दिया कि आप निकाह करें। जैसे हज़रत ज़ैनब बिन्त जहश अल्लाह ताला नहा, आपकी फूफीजाद बहन हैं ये, इनका निकाह ज़ैद बिन हारिसा अल्लाह ताला नहा से हुआ था और ज़ैद बिन हारिसा अल्लाह ताला अन्हों को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको अपना बेटा बना लिया था। और एक वक्त ऐसा भी आया था कि लोग इनको ज़ैद बिन हारिसा नहीं ज़ैद बिन मोहम्मद कहने लगे थे, यानी एकदम असली बेटे जैसा। और उस समाज में जैसा कि मैंने जिक्र किया राइज था कि एकदम असली बेटा जैसा, तो उस चीज़ को ख़त्म करना था, उस ऐब को ख़त्म कर, उस बुराई का खात्मा करना था। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हुक्म दिया कि ज़ैनब बिन जहश से आप निकाह कीजिए। ज़ैद के तलाक देने के बाद ये चीज़ अल्लाह के नबी को बहुत भारी महसूस हुई कि कैसे इस समाज में रहते हुए अपने मुँह बोले बेटे की तलाकशुदा बीवी से मैं निकाह करूँ, लोग क्या कहेंगे। ये डर होता है, सबको डर होता है और वाकईतन अल्लाह के नबी को भी डर हुआ। आप पढ़ेंगे आयत करीमा, अल्लाह ताला ने कहा कि आप लोगों से डरते हैं हालांकि अल्लाह से डरने का हक है। चुनाचे हज़रत ज़ैनब बिन जहश अल्लाह ताला अन्हा से आपका निकाह ये उसी रस्म को ख़त्म करने के लिए हुआ। क्या अय्याशी के लिए निकाह हो रहा है? नहीं, अय्याशी के लिए नहीं हुआ। इसी तरीके से एक और मकसद था, वो मकसद ये था कि उस दौर में बहुत सारी दुश्मनियाँ हुआ करती थी और दुश्मनियों का खात्मा अगर इस तरीके अगर ये हो जाए कि उनके कबीले में अगर आप निकाह कर लें, अगर आप उनके दामाद हो गए तो लोग दुश्मनी ख़त्म कर देते थे। अबू सुफियान अल्लाह ताला अन्हो जो एक दौर था जो सबसे बड़े दुश्मन थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, कि ये खुद मक्का ही नहीं आसपास के लोगों को इकट्ठा कर लेते थे, कहाँ मुसलमानों पर हमला करना है, उनकी क़ियादत करते थे। जब उम्मे हबीबा अल्लाह ताला अन्हा उनकी बेटी हैं, उनके शौहर इंतकाल कर जाते हैं, एक मिनट सॉरी, हाँ उनके शौहर उबैदुल्लाह बिन जहश हैं और इनके शौहर हबशा हिजरत करते हैं, वहाँ जाके नसरानी हो जाते हैं, मुर्तद हो जाते हैं। अब ये परेशान हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे निकाह किया और इनसे निकाह करने के बाद अबू सुफियान ठंडे पड़ गए। अबू सुफियान जो इतने बड़े दुश्मन थे कि हर मौके पर मुसलमानों को तकलीफ देना चाहते थे, मदीना का खात्मा करना चाहते थे, इस निकाह के बाद कोई एक वाक़या नहीं मिलता है कि अबू सुफियान ने मुसलमानों के खिलाफ इकदाम किया। ऐसे ही यहूदी हैं उम्मुल मोमिनीन हज़रत सफिया बिन्त हुय बिन अख्तब, हुय बिन अख्तब यहूदी सरदार था, बनू नज़ीर का सरदार था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर के मौके पर जब कैद होकर के आईं, इनसे निकाह कर लिया, तब से यहूदियों की जानिब से वो पेशा दवानियाँ ख़त्म हो गईं, दमाद हो गए थे ना। ऐसे ही हज़रत जुएरिया अल्लाहु ताला अन्हा हैं, अल्लाह के नबी बनू मुस्तलिक में कैद होकर के आएँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे निकाह कर लिया। निकाह का दो फ़ायदा हुआ, अव्वलन बनू मुस्तलिक के लोग दोबारा हिम्मत नहीं की, दुश्मनी ख़त्म, और दूसरा जब मुसलमानों ने देखा ये तो हमारे नबी की बीवी हो गई हैं और जो इनके घराने के कैदी हैं वो सब अल्लाह के नबी के साले कहलाएंगे, लिहाजा लोगों ने वो तकरीबन 100 घराना था सबको आज़ाद कर दिया, सब मुसलमान हो गए। हज़रत जुएरिया अल्लाह ताला ने अपनी कौम के लिए बहुत मुफीद बाबरकत साबित हुई कि इनके निकाह की वजह से इतने लोग आज़ाद हो गए। तो ये तमाम चीज़ें, ऐसे बहुत सारी मिसालें हैं इस तमाम चीज़ों को देखते हुए। और आखिरी बात यह है कि एक आखिरी मकसद ये था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरिया से जो सुन्नत और हदीस पेश की जाती हैं उसकी हिफाजत भी हो सके।
ये जो कहा जाता है ना कि 54 साल की उम्र में 9 साल की बच्ची से निकाह, 6 साल की बच्ची से निकाह, अम्मा आयशा अल्लाह ताला अन्हा से निकाह का मकसद अल्लाह रब्बुल आलमीन का बाद में साबित जाहिर हुआ कि ये था कि ये शरीयत की हिफाजत करें, मस्जिद में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दें, कोई गुफ्तगू करें, सहाबा इकराम हैं, अस्हाबे सुफा हैं, मौजूद हैं, पीछे पीछे लगे रहते थे, जो भी अल्लाह के नबी बयान फरमाए वो सब याद करते थे और शरीयत इस तरीके से महफूज हो जाती थी। लेकिन घर के अंदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई बात कहें, कोई काम करें, तो उसको कौन महफूज करे? क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत के लिए हर जगह के लिए नमूना है, घर के अंदर भी, बाहर भी, मस्जिद में भी, बाजार में भी, हर जगह हमारे लिए आइडियल वही हैं। तो बाहर की चीज़ें तो मालूम हो जाएगी उम्मत को, लेकिन घर के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते हैं, क्या आपका अमल होता है, कैसे सोते हैं, कब उठते हैं, कब नमाजें पढ़ते हैं, कब बीवियों के पास जाते हैं, ये तमाम चीज़ें कौन महफूज करेगा? तलाश थी एक ऐसी लड़की की जो हर किस्म के फितने फसाद से महफूज हो, उसका जहन एकदम खाली हो और ज़हीन व फतीन हो, और वो थी अम्मा आयशा अल्लाह ताला अन्हा। उनको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुंतखब किया और वाकयातन ये मकसद पूरा हुआ कि आज तकरीबन 2210 रवायतें होंगी गालिबन जो अम्मा आयशा अल्लाह ताला अन्हा रवायत करती हैं। इतनी ज़हीन व फतीन थी, मामले को इतना समझ रखती थी, बचपन से ही कई मसाइल उनके आते हैं कि उससे जाहिर होता है कि इनका जहन कितना तेज चलता था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को रिकॉर्ड करती थी, ये महफूज करती थी, और अल्लाह के नबी के इंतकाल के बाद तकरीबन 47 साल बाहयात रहीं, और लोगों का कोई मसला होता, सहाबा इकराम फरमाते हैं कि जब हम किसी मसले में फंसते थे तो सीधा अम्मी आयशा अल्लाह ताला अन्हा के पास जाते थे, आप रहनुमाई करती थी। ये क्या मकसद था? इनकी निकाह का असल मकसद जो जाहिर होता है वो यही होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घरेलू ज़िंदगी की हिफाजत करने वाली कोई हो, और इनसे बेहतरीन कोई था नहीं अम्मा आयशा अल्लाह ताला अन्हा से। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने निकाह किया। ये आखिरी बात उस एतराज़ का जवाब है जो आज बहुत सारे लोग उसको सुनने के बाद खामोश जाते हैं कि 9 साल की बच्ची 54 साल, 9 साल 54 साल, 9 साल 54 साल, ये अजीब सा लगता है। अल्लाह का कोई काम हिकमत से खाली नहीं होता है, और वाकईतन अम्मा आयशा अल्लाह ताला अन्हा को जिस मकसद के तहत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपकी ज़ौजियत में दी थी वो पूरा हुआ। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कहने सुनने की तौफीक दे, हम तमाम को किताब सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने वाला बना, बारह हमें नबी से मोहब्बत और अकीदत रखने वाला बना, नबी पर सच्चे मानों में ईमान लाने वाला बना, नबी की इताअत करने वाला बना, नबी के लिए नुसरत व मदद का ज़रिया बना, इलाहम उनकी हिमायत करने वाला बना, उनकी जानिब से हमें दिफा करने वाला बना। उम्महातुल मोमिनीन, तमाम उम्महातुल मोमिनीन, तमाम सहाबा किराम की जानिब से भी हमें दिफा करने वाला बना। अव्वलन हम तमाम को सीरत को पढ़ने वाला, समझने वाला बना, नबी के बारे में, नबी की बीवियों के बारे में पढ़ने की हमें तौफीक दे। मैं अपील करूँगा तमाम भाइयों से, थोड़ा सा वक्त निकालिए और अल्लाह के नबी की सीरत को पढ़िए, थोड़ा थोड़ा पढ़िए, 2-3 सफ़ा पढ़ने की कोशिश कीजिए, और हर ज़बान में अल्हम्दुलिल्लाह किताबें मौजूद हैं, आप अरबी में पढ़ें, अरबी में, उर्दू में, हिंदी में, अंग्रेज़ी में, रोमन में, तकरीबन हर ज़बान में मौजूद हैं। लिहाजा कोशिश कीजिए, ख़ुद भी, अपने बाल बच्चों को भी तलकीन कीजिए कि हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है, अकीदत है, तो अंधी मोहब्बत नहीं होना चाहिए, बल्कि उनके बारे में हम जानें, और जब हम जानना शुरू करेंगे तो इंशाल्लाह खुद ब खुद इन मामलात का हम दफा कर सकते हैं। इलाहम तो हम किसको तौफीक दे, इलाहम जिन लोगों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियाँ की हैं, इलाहम उनको निशान इबरत बना दे, उनको ऐसा करके दो लोग देखें, इबरत हासिल करें और आइंदा कोई जुबरत ना कर सके। इलाहमीन जो भाई इस मामले में हद से तजावज़ किए गए हैं उनको हिदायत दे, सीधा रास्ता बस से चला, और जो परेशानियाँ उनकी दूर फरमा, जो गिरफ्तारियाँ हुई हैं, इलाह उनकी रिहाई का सबब बना, सही मनहज सही अकीदा उन्हें नाज़ फरमा। आमीन तकबल रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।